और ये पहाड़ों पर जाएगी हमें भी नहीं मालूम, लेकिन ये जहाँ जाएगी तो वहाँ पर बहुत ही मस्ती से ये अपना काम करेगी। और ये पहाड़ों पर और ये स्कूटी और ये बच्चों के खिलौनों साइकिल चला के देखिए, साइकिल ये बच्चों की साइकिल्स है, इसमें गेम्स भी भर रहते हैं। और ये बच्चों की कार है। और ये देखिए ये बच्चों की बैडमिंटन टेनिस बॉल है, इससे बहुत बच्चे टेनिस खेलेंगे। और उसके बाद ये देख सकते हैं ये स्कूटी है, पापा जी की स्कूटी है। थोड़ी सी देखिए इसकी टायर निकल रही है, टायर लगा दिए हैं। ये थोर की हैमर है। और ये इमोजी है, आप देख सकते हैं कि इमोजी मुस्कुराता हुआ इमोजी है ये। और इसमें देखिए इसमें क्या भरा हुआ है, इसमें जेम्स भरा हुआ है। और ये देखिए ये वॉच है, इसकी घड़ी जिसकी सुई भी घूम रही है, और इसमें भी जेम्स है। और ये थोर है। और ये कौन चला रहा है, ये हमारा बाबू चला रहा है, बाबू। और ये देखिए ये है घड़ी, और घड़ी के अंदर से देखिए क्या निकल रहा है, ये जेम्स है। अरे वाह! और ये देखिए ये जेम्स हमारा बाबू खाएगा। खा गया। उसके बाद ये देखिए बैडमिंटन टेनिस है, ये गन है, गन। और इससे हम शूट करेंगे इस मुर्गे को। उसके बाद ये हमारे पास गिटार है।